अलैकुम कीजिए। वालेकुम अस्सलाम। स्टूडेंट्स वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। यस हालका अरशद इज इन द क्लास मरियम। यस मैम। यस मैम। एंड नूर। यस टीचर। नूर आप कहाँ से बेटा, क्या मसला है बेटा, आप इतनी ज्यादा ऑफ करते हो? टीचर वो एक्चुअली ना मुझे 2 दिन कहीं पे जाना पड़ गया था। There was no intimation from you. Okay, जी students, हाइका अर्शद बेटा just describe the yes, two kingdom system, describe the two kingdom system classification. Okay ma'am, it is the oldest system and classifies organisms into two kingdoms, plant Eudorgia, Plantia and Animalia. And ma'am, what is the difference in kingdom Plantae and kingdom Animalia, on which basis scientists divide these two systems? Okay, it is the oldest system and classifies all organisms into two kingdoms, Plantia and Animalia. Plantia, autotrophs, all organisms that can prepare food from their from simple inorganic materials, and those can store energy from their are autotrophs. They are also called Plantia according to Plantia. The system. It's Plantae, not Plantia. Okay. According to this system, bacteria, fungi, and algae are included in kingdom. Plantia. Teacher, आवाज नहीं आ रही. आवाज beta, it's very clear. Maria, आपको आवाज आ रही? Yes, teacher, आवाज आ रही है. साउंड इज वेरी क्लियर। आप टीचर आपकी और मरियम की आ रही है, हाइका की नहीं आ रही थी टीचर, बस हाइका की थोड़ी सी कट रही है और कुछ नहीं। हां वो माइट बी देयर इज सम नेटवर्क इशू फ्रॉम हाइका साइड। हेटरोट्रॉप्स द ऑर्गेनिजम्स दैट कैन नॉट सिंथेसाइज देयर फूड एंड डिपेंड ऑन ऑटोट्रॉप्स और अदर्स आर हेटरोट्रॉप्स। एंड हाइका इट्स ओके। Okay, give some example of heterotroph. Mam, humans. Humans. And any other example? Mam, animals. Different animals. Okay. Ji, Mariam. Yes, teacher. Why there was a demerit in the two kingdom system classification? What was the basic demerit? Teachers, some taxonomists found this system unworkable because many unicellular organisms like Euglena have both plant-like and animal-like character. So there should be a separation kingdom for such organisms. Okay. Mariam, what is the plant-like feature of Euglena? Teacher, the plant-like feature of Euglena is presence of chlorophyll. Chlorophyll and a cell wall as well.
and three cell bulbs. And animal like means teacher they're heterotrophs more yes. They're heterotrophs and cannot find their food by own self. Good. Yes, Rasab. Are you there? Are you listening to me? Rasab has entered in the class. Zara Shafiq. Ji Rasab, what are the demerits of two kingdom system classification? Some taxonomists found this system unreliable because many similar organisms like Eudena have both plant-like and animal-like characters. So there should be a separate kingdom for such organisms. And the second demerit was that this system also ignores the difference between organisms having prokaryotic and having and those who are having eukaryotic cells. Eukaryotic cells. Okay. Zara. Yes, miss. G. Yes, miss. What is the difference in autotrophs and heterotrophs? Miss, the organism that can make their own food are called autotrophs, and the organism that depends on autotrophs or other are called heterotrophs. What is the meaning of auto? Auto means... Who can tell other than Maryam? Who can tell? Auto means automatic machines se yaad rakhe na. Automatic machines. Yes, by their own. Yes. Auto means self. Matlab khud se karna. Auto troughs means they can prepare their food by their selves. Okay? By their own or by their selves. Zishan Heather is now has entered in the class. Yes. Yes, Zara. You got it? Yes, yes, miss. What is the meaning of auto? Now tell the meaning of auto. Miss, self-made. Self-made, yeah. Autotroph means they can prepare their food theirself. Ji Zishan, what are the demerits of two kingdom system? Zishan. Zishan left? No, teacher, he is in the He is here. Ji Zishan. Haika left. Haika, I think, has network issue. Yes, Haika left. Yes, Zishan. Zishan, can you hear me? Gee, what are the demerits of two kingdom system classification? Hurry up, beta. We have to do the next part. Some taxonomists found this system unworkable because many unicellular organisms like Eudena have both plant like. What is a Eudena? Can you define a Eudena? It's a multicellular organism or unicellular? Jesus, Sean, it's a multicellular organism or unicellular? Okay. Zishan. Teacher, may I tell? Yes, Maryam, you tell me, please. The Eudena is a unicellular organism. It's a unicellular organism. In the first chapter, we read about it. Eudena, Paramecium, Amoeba.
यस नूरैमा, आप बेटा कुछ बताएंगी व्हाट यू कैन टेल अबाउट टू किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन? ओके टीचर, हरिया इट्स ओल्डेस्ट सिस्टम, इट इज द ओल्डेस्ट सिस्टम एंड आप तो पहले बता चुके हो। नो मैम, मैंने नहीं बताया, वो तो आप आंसर सुना। हाइका आप ये बताइए, हु वाज कैरोलस लिनियस, इन हाउ मेनी क्लासेस ही डिवाइड द ऑर्गेनिजम्स? मैम इन टू मतलब किंगडम। No, two kingdoms. May I tell? Aika? Teacher, yes, may I tell? It's not two kingdoms. Rasab, can you tell? Yes, Rasab. There are divided into three kingdoms. Very good. Three kingdom systems. It was minerals, vegetables, and animals. Minerals, vegetables, and animals. जी हाइका, yes ma'am. Three kingdoms में divide किया था ना उन्होंने, minerals, vegetable and animal. Okay? Yes. Teacher मैं इसको और डिटेल में बताऊं? जी बताइए. Teacher Linnaeus used 5 ranks in classification: class, order, genus, species and varieties. Linnaeus is best known for the introduction of the method still used to formulate the scientific name of every species. बिल्कुल, अभी भी जो scientific names चलते हैं species के, उसमें Carolus Linnaeus की ही जो rules and regulations हैं वो follow किए जाते हैं, ठीक है? He is a renowned person in the field of classification. Okay, जी, let's move on towards the today's topic, that is three kingdom system classification. जी ये भी रीड करते हैं, जस्ट टू मिनट्स, गिव मी टू मिनट्स. अब टू किंगडम सिस्टम में तो आपको पता है कि साइंटिस्ट डिवाइड ऑर्गेनिजम्स इन टू किंगडम्स टोटल, जस्ट प्लांटी एंड एनिमेलिया, एंड बाय डिवाइडिंग इन दीज टू क्लासेस दे हैव सम इश्यूज, बट इन थ्री किंगडम फ्रॉम द नेम यू कैन हैव आइडिया. The scientist divides the total organisms of the world into three kingdoms. Okay, they divide the organisms of the world into three kingdoms. Three kingdoms. जिसमें एक kingdom तो animalia है already, एक plantae है और एक third उन्होंने ले लिया, that is protista. Protista is a third kingdom in which organisms are divided. और two organisms. क्या आवाज़ नहीं आ रही? जी सबको मेरी आवाज क्लियर नहीं है समटाइम्स बेटा, आपका आपकी तरफ से नेटवर्क प्रॉब्लम होता है समटाइम्स. देयर इज सबको क्लियर आ रही है? नूर एक मिनट, मतलब कुछ सेकंड्स में ठीक हो जाता होता है. जी yes, मैं टीचर बस थोड़ी सी उसमें नहीं आती, अब आ रही है. तो वो जो थर्ड किंगडम बनाया साइंटिस्ट ने प्रोटिस्टा, that was for those organisms which have some issues, yani ke euglena type jitne bhi organisms the jinme kuch mixed tarah ke characters the aur unicellular organisms the basically unko sabko protista kingdom mein rakhte, theek hai? To ye inhone ek improvement ki thi in the three kingdom system classification, lekin uske bawajood despite of this classification there are some drawbacks still there. इस वजह से ये किंगडम सिस्टम भी बहुत ज्यादा वैलिड नहीं हुआ, बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा, ठीक है? ओके नूर, स्टार्ट रीडिंग. इन 1866 अर्नेस्ट हैकल सॉल्व्ड द फर्स्ट ऑब्जेक्शन एंड प्रपोज्ड अ थर्ड किंगडम, इट मींस प्रोटिस्टा टू अकोमोडेट यूग्लेना लाइक ऑर्गेनिजम्स. ही आल्सो इंक्लूडेड बैक्टीरिया इन किंगडम प्रोटिस्टा. In this system, fungi were
were still included in the kingdom Plantae. Yes. This system did not. See, in the first three lines, this is the three kingdom system basically. ठीक है? और किसने propose किया था? किसने इसकी suggestion दी थी? Who proposed Ernest Haeckel. Yes, Ernest Haeckel in 1866 proposed this system. And उस system में उसने जो भी two kingdom system की problems थी उसको इसने solve करने की कोशिश की. कि प्लांटी और एनिमेलिया के अलावा देयर इज अ थर्ड ग्रुप थर्ड किंगडम दैट इज प्रोटिस्टा और प्रोटिस्टा में जितने भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स थे ना यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स यूगलिना टाइप उनको सबको उसने रखने की कोशिश की ठीक है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स को उसने किंगडम प्रोटिस्टा में एडजस्ट कर दिया लेकिन अभी भी स्टिल फंजाई की जो क्लासिफिकेशन फंजाई की जो पोजीशन थी ना वो अभी भी अनक्लियर थी बिकॉज फंजाई को मतलब प्लांटी में रखा हुआ था ना तो फंजाई हैज नॉट अ प्लांट लाइक कैरेक्टर्स अपेरेंटली देखने में तो लगता है प्लांट लाइक बट इट इज नॉट एन ऑटोट्रॉफ ठीक है ये अपनी फूड खुद नहीं बनाता तो प्लांट्स की तो बेसिक फीचर ही ये है कि दे आर ऑटोट्रॉफ्स है ना बट Fungi is not an autotroph. तो इस वजह से fungi की position अभी भी doubt में थी ठीक है Now here there are the demerits. The third, second paragraph है You will see the demerits. Demerit. This system did not. Who is asking for reading? Teacher, me, Mariam. Okay, yes, Mariam, you read. This system did not clear the difference between prokaryotes and eukaryotes. Some biologists disagreed about the position of fungi in kingdom Plantae. Fungi resemble plants in many ways, but not autotrophs. They are special form of heterotrophs that get their food by absorption. They do not. Absorption. They do not have cellulose in their cell walls. Rather, possess chitin. Chitin is a substance which is a hard substance. ठीक है मैं अब आपको explain कर देती हूँ. It has two demerits. इसके भी two problems हैं, two drawbacks हैं इस system के भी. एक तो ये कि इसने कोई difference नहीं clear किया prokaryotes का और eukaryotes का. First तो ये हो गया. सेकेंड वन क्या था जो डिसएग्रीड बायोलॉजिस्ट वर डिसएग्रीड अबाउट द पोजीशन ऑफ फंजाई फंजाई जैसा कि मैंने आपको बताया दे वर नॉट दे कैन नॉट बी अ पार्ट ऑफ प्लांटी बिकॉज़ दे आर नॉट ऑटोट्रॉफ्स वजह क्या है कि, और इसकी के इनके अंदर मतलब के क्लोरोफिल की एब्सेंस है ऑब्वियसली जब वो ऑटोट्रॉफ नहीं है सो दे डू नॉट हैव क्लोरोफिल इन देम ठीक हो गया और ये अपनी फूड कैसे लेते हैं एब्जॉर्ब करके मतलब किसी भी दूसरे प्लांट के साथ या एनिमल के साथ अटैच हो जाते हैं और एब्जॉर्ब करते हैं उसको सक करते हैं उसको दूसरे अक्सर आपने देखा होगा ये जो फंजाई है ना फंगस वगैरह ये दूसरे प्लांट्स के ऊपर चिपके हुए होते हैं ठीक है एलजी के साथ मोस्टली एलजी के साथ चिपके हुए होते हैं ठीक है एलजी या प्लांट्स उनके साथ अटैच हो जाते हैं और उनसे सक कर रहे होते हैं फूड इसका मतलब है उनकी जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो क्या है एब्जॉर्प्शन ठीक है एब्जॉर्ब करते हैं फूड वहां से मतलब सक करते रहते हैं उनसे फूड को तो इस वजह से दे आर नॉट वेरी क्लियर कि इनको प्लांटी में रखा जाए एक और दूसरा डिफरेंस क्या था प्लांट से इनका प्लांट्स हैव सेल्युलोज इन देयर सेल वॉल बट दे हैव डू नॉट हैव सेल्युलोज और रादर दे हैव काइटिन काइटिन एज is an other chemical substance जो कि उनकी skin को बहुत ज़्यादा hard कर देता है सख्त कर देता है उनकी skin ठीक है आपको पता है ना plants की जो cell wall होती है it has a special chemical structure chemical that is known as cellulose तो इनकी cell wall में cellulose की बजाय एक दूसरा chemical होगा that is known as a chitin ठीक है these are the two demerits यहाँ पर एक तो क्वेश्चन बनता होता है व्हाट आर द डीमेरिट्स सेकंड क्वेश्चन यहाँ से फंजाई के लिए भी आप नोट डाउन कर लो हाउ फंजाई आर डिफरेंट फ्रॉम प्लांट्स ठीक है प्लीज राइट डाउन दिस क्वेश्चन दिस इज अ शॉर्ट क्वेश्चन
What are the difference? How fungi are different from plants? So ye do differences kaun kaun se aayenge? Who will tell me the difference? Zara, can you tell the difference of fungi from plants? Anika has entered in the class. Now Anika is in the class, students. Yes, miss, मैं कब की आ गई थी? Okay, Anika, beta, your work is not submitted. Yesterday's work. All students have submitted except you. Miss, मैं आपको आज करा दूं? क्या अब आप भूल गए या किया ही नहीं? Sometimes बच्चे करते हैं, भूल जाते हैं post करना, send करना आगे. नहीं टीचर, वो मैंने किया नहीं था, मैं आपको आज कर दूंगी. ओके ओके, क्वेश्चन अगेन बता दें. व्हाट इज द डिफरेंस ऑफ फंजाई फ्रॉम प्लांट्स, या हाउ फंजाई आर डिफरेंट फ्रॉम प्लांट्स? जहां से स्टार्ट होगा ये? फ्रॉम हियर. दिस इसका ऊपर वाले क्वेश्चन है, ऊपर भी बताती हूँ. ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको पहले आप मार्क कर लो. How fungi are different from plants? Yes, teacher. जी. Teacher, how to start हो जाएगा ना? Fungi resemble plants in many ways, but they are not autotrophs. They are special form of heterotrophs that get their food absorption. They do not have cellulose in their cell walls, rather possess chitin. बेटा जी, मैं आई हैव मार्क ना, कैन यू सी ऑल द स्क्रीन, ऑल ऑफ यू कैन यू सी दिस? आई हैव मार्क द आंसर. आई हैव मार्क द आंसर. यस टीचर. जी यस. ओके, एक तो दिस इज ऊपर वाले का आंसर. ऊपर से तो स्टार्ट ये है कि व्हाट इज द थ्री किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन. दिस डिस्क्राइब थ्री किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन. अगर तो ये आ जाता है, देन यू विल राइट द फुल थ्री किंगडम सिस्टम. ठीक है, उसमें यहाँ पर आप हेडिंग क्या दोगे? जस्ट यहाँ पे क्या हेडिंग दोगे? जस्ट डीमेरिट्स की. ठीक है, डीमेरिट्स की हेडिंग यहाँ से एंड पे आता है. जब आएगा डिस्क्राइब थ्री किंगडम सिस्टम, तब हम डीमेरिट्स भी लिखेंगे. ऑब्वियसली फिर ऊपर का ये तो थ्री किंगडम सिस्टम की डिटेल आ गई थोड़ी सी, और उसके बाद डीमेरिट्स तो मस्ट होते हैं ना. समटाइम्स वो खुद पूछते हैं व्हाट आर द डीमेरिट्स ऑफ थ्री किंगडम. समटाइम्स खुद से लिखा होता है डिस्क्राइब थ्री किंगडम सिस्टम. And what are the demerits? What are the demerits? Na kare na. Beta, in many ways questions could become. Simple, jab agar long aata hai to full aa jayega, theek hai. Sometimes it comes as a short, to usme demerits ka specially pucha jata hai. What are the demerits? To phir upar wale dene ki zarurat nahi hogi. But then you will start from last paragraph. मैम, हम कॉपीज में लिखेंगे describe three kingdom system classification. जी बिल्कुल, मैं आपको बता रही हूँ कि आज आप इसको as a long करोगे, ठीक है? Today you will do a long question full describe the three kingdom system classification. Yes. First का पूरा पूरे two paragraphs हैं. जी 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 जी, जो पहला question बताया ना, what are the three kingdom system classification? उसके लिए तो full दोनों paragraph. लेकिन मैं पॉसिबिलिटी बता रही हूँ कि अगर लॉन्ग ना आए तो समटाइम्स डीमेरिट्स आ जाते हैं अकेले सेपरेटली. व्हाट आर द डीमेरिट्स? तो फिर से आपने सिंपल डीमेरिट लिखनी होगी. समटाइम्स फनी ये जी सेकंड क्या जो मैम सेकंड का आंसर है वो फंजाई से है ना? जी, समटाइम्स फंजाई वाला क्वेश्चन आ जाता है कि व्हाट इज द डिफरेंस ऑफ फंजाई फ्रॉम प्लांट्स, तो फिर यहाँ से यहाँ तक लेना होता है आपने. आपको पॉसिबिलिटी दे रही हूँ कि हाउ डिफरेंट क्वेश्चंस कैन कम फ्रॉम दिस टॉपिक. क्लियर? यस टीचर. ओके, मूव ऑन टू द नेक्स्ट. मैम कैन आई रीड? जस्ट वेट. किसका माइक ऑन है? म्यूजिक सुनाया जा रहा है आज क्लास में हमें. अच्छा जी, द नेक्स्ट सिस्टम इज फाइव किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन. कौन है जिसने रीड नहीं किया? मैम मी. मिस मैम. हाय का, आपने तो पहले भी रीड किया है ना टीचर. मैं कर लूं? जी अनिका, यू स्टार्ट रीडिंग नाउ. मैं कर लूं?
बेटा अब ये जो फाइव किंगडम सिस्टम है दिस इज जिशान आपको भी बेटा देती हूँ नेक्स्ट. दिस इज ये जो फाइव किंगडम सिस्टम है दिस इज द मोस्ट सूटेबल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. ठीक है दो आप पढ़ चुके हैं बट दे आर नॉट फुली अप्रूव्ड वो बाद में डिस्कार्ड हो गए थे. फाइव किंगडम सिस्टम इज द मोस्ट सूटेबल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. ठीक है जो अभी तक एप्लीकेबल है. जी जिशान सॉरी अनिका. Five Kingdom Classification System. In 1937, E. Chetan suggested the term of prokaryotic to describe bacteria and eukaryotic to describe any animal and plant cell. In 1967, Robert Whittaker introduced the Five Kingdom Classification System. This system is based on the levels of cellular organisms, for example, prokaryotes, unicellular eukaryotes, and multicellular eukaryotes. The principal modes of nutrition, for example, photosynthesis, absorption, and ingestion. On the basis, organisms are classified into five kingdoms: Monera, Protista, Fungi, Plantae, and Animalia. In 1988, Mergesis and Prentin modified the five kingdom classification of Whittaker. They considered genetics along with the cellular organization and mode of nutrition in classification. They classified the organisms into the same five kingdoms as proposed by Whittaker. Ji, ye thodi si history batayi gayi hai. Five kingdom system abhi aaya nahi hai. Just this is a history. कि कौन कौन से बेसिक पॉइंट्स के ऊपर काम किया गया था. अभी आपने थ्री किंगडम सिस्टम में देखा कि उसमें प्रोक्रियोट्स और यूक्रियोट्स का जो पोजीशन है उसको सेपरेट नहीं किया गया. तो इन्होंने इस पर काम किया बेसिकली. ठीक है हु इज ड्राइंग दिस. जिशान बेटा व्हाई आर यू ड्राइंग लाइंस. ऐसे तो सिक्स क्लास के स्टूडेंट्स कर रहे होते हैं क्लास में. छोटे बच्चों की तरह मत बिहेव कीजिए प्लीज. तो इन लोगों ने कौन कौन से साइंटिस्ट हैं बायोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने काम किया. ई चेटन एंड सेकंड वन इज रॉबर्ट विटिकर. दीज आर द टू बायोलॉजिस्ट्स हु वर्क्ड ऑन दिस फाइव किंगडम सिस्टम. और उनका जो बेसिक फोकस था वो क्या था कि थ्री किंगडम में जो जो प्रॉब्लम्स आई हैं उनको रिजॉल्व करें. तो थ्री किंगडम में क्या प्रॉब्लम थी उन्होंने आपको एक डीमेरिट बताया था ना. प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में डिफरेंस नहीं दिखाया था उन्होंने. तो इन्होंने बेसिकली किस बात पर काम किया. प्रोक्रियोटिक जो ऑर्गेनिजम्स थे उनको सेपरेट करने की कोशिश की. यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स को सेपरेट करने की कोशिश की. और जो मल्टीसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स थे उनको भी सेपरेट ग्रुप्स में रखने की कोशिश की. ठीक है इनका बेसिक फोकस ये था. सेकेंड उनका फोकस मोड ऑफ न्यूट्रिशन था कि ऑर्गेनिजम्स के फीचर्स को चेक करके कि किसका किस तरीके से खाने पीने का सिस्टम है उस उन कैरेक्टर्स को अच्छी तरह से स्टडी करके फिर उन्होंने ऑर्गेनिजम्स को सेपरेट ग्रुप्स में अरेंज किया. ठीक है उसमें जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है उन्होंने किन चीज़ों को स्टडी किया कि फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं कुछ जो है एब्जॉर्प्शन कर रहे हैं फूड की और कुछ जो है डायरेक्ट इंजेक्शन कर रहे हैं. इंजेक्शन मतलब मीन्स डायरेक्ट जैसे हम खाते हैं ना जैसे खाना अपने माउथ से और फिर हम उसको च्यू करते हैं और इंगल्फ कर लेते हैं तो हम इंजेस्ट करते हैं खाना. ठीक है हम एब्जॉर्ब तो नहीं ना करते. एब्जॉर्प्शन का मतलब होता है किसी चीज़ के साथ अटैच हो जाना और उसको उसमें से मटेरियल्स को सक करते रहना. लेकिन हमारा जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है और एनिमल्स का मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है कि हम डायरेक्ट मुँह से खाते हैं इंजेस्ट करते हैं ऑरली. तो ये तीन तरह के मोड ऑफ न्यूट्रिशन को लेते हुए उन्होंने ऑर्गेनिजम्स को डिवाइड किया. ठीक हो गया. हाइका बेटा व्हाट इज इंजेशन एंड एब्जॉर्प्शन. कैन यू डिफरेंशिएट इन दिस टू मोड ऑफ न्यूट्रिशंस. मैम इन एब्जॉर्प्शन मतलब मैम हम उसे उसके साथ स्टक होके उसे एब्जॉर्ब करते हैं. हाँ जी बिल्कुल शाबाश अटैच हो जाते हैं बिल्कुल उसके साथ. इंजेशन में क्या होगा. और इंजेशन में मैम मतलब जैसे हम उसे वो मतलब माउथ में लेकर जाते हैं उसके बाद च्यू करते हैं और मतलब खा लेते हैं उसे. बिल्कुल जैसे हम ऑरली किसी चीज को खाते हैं. जी मरियम. यस मैम.
टीचर एब्जॉर्प्शन का मतलब किसी चीज के साथ चिपक के उसको चूसना, और इसमें मिनरल्स वगैरह होंगे वो सारे अपने अंदर ले लेना। और टीचर इंजेक्शन का मीन्स खाने को डायरेक्टली च्यू करके अपने स्टमक तक लेके जाना। वेरी गुड, ठीक हो गया स्टूडेंट्स? हैव यू क्लियर दिस डिफरेंस इन दिस टू मोड ऑफ न्यूट्रिशन? यस यस टीचर। ओके, अब यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चंस बनेंगे। फर्स्ट पैराग्राफ में शॉर्ट क्वेश्चन बनेगा रिगार्डिंग द नेम्स के हु प्रपोज द फाइव किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन। एक तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ से बनेगा शॉर्ट, ठीक है? इसको नोट डाउन कर लीजिए प्लीज बुक पर। हु प्रपोज द टू किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन, तो यू विल गिव द नेम्स ऑफ दीज टू बायोलॉजिस्ट, ई चेटिन एंड रॉबर्ट विटेकर। एंड व्हाट वर देयर बेसिक, किस बेसिस पर थे, व्हाट इज द बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन? एक तो नेम आ गया और सेकंड आगे क्या आएगा, व्हाट इज द बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन। तो ये दोनों पॉइंट्स यू हैव टू राइट डाउन दीज टू पॉइंट्स कि उन्होंने किस बेसिस पर काम किया था, उनके दिमाग में बेसिक एक ही क्वेश्चन है जी। दिस इज अ सिंगल क्वेश्चन मैम। क्वेश्चन एक बार रिपीट कर दें, हु प्रपोज द फाइव किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन एंड व्हाट आर इट्स बेसिस, या व्हाट आर द बेसिक्स ऑफ दिस सिस्टम। अच्छा जी, अब अगर इस तरह से क्वेश्चन आता है तो आपको ये सारा इसमें नोट डाउन करना होगा। एक दफा मैंने क्वेश्चन दिया था स्टूडेंट्स को यही वाला, तो वो कंफ्यूज हुए, उन्होंने आगे से मैं आपको बताती हूँ उन्होंने क्या नोट डाउन किया सारा। उन्होंने ये सर्व लिख दिया था, देखिए नेक्स्ट डिटेल आगे आगे आ रही है फाइव किंगडम सिस्टम की। कैन यू सी द डिटेल? यस। स्टूडेंट्स आपका आवाज आ रही है? यस स्टूडेंट, आवाज आ रही है आपको? यस टीचर। और स्क्रीन तो नहीं आ रही होगी? यस मिस। टीचर, व्हाट आर हु प्रपोज्ड द टू किंगडम और फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम? फाइव, फाइव किंगडम ना, फाइव किंगडम के पैराग्राफ कर रहे हैं, तो यू विल गिव दिस टीचर मुझे लगा टू है एंड यू विल गिव दिस फुल डिटेल। मैं आपको बता रही हूँ कि स्टूडेंट्स समटाइम्स कंफ्यूज हो जाते हैं, वो नेक्स्ट डिटेल देना शुरू हो जाते हैं। मैंने इस फाइव किंगडम की डिटेल नहीं पूछी, आई वाज जस्ट आस्किंग अबाउट द स्टार्टर, ये स्टार्टिंग पैराग्राफ मैंने पूछा था कि इसकी बेसिस क्या है, व्हाट आर द बेसिस ऑफ दिस क्लासिफिकेशन। तो बेसिक इसके जो प्रिंसिपल्स हैं वो तो यही है ना दो, ठीक है? ठीक हो गया स्टूडेंट्स, आज के लिए आपका जो होमवर्क है वो यही है कि यू हैव टू राइट डाउन थ्री किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन, ये तो फुल आएगा आपका। यस टीचर, एंड सेकंड हाउ फंजाई डिफरेंट फ्रॉम प्लांट्स, बट देयर इज नो नीड टू राइट दिस, इस पे लिखने की जरूरत नहीं है, जस्ट लर्न इट, क्योंकि सारा सारा होमवर्क ऐसे नहीं होता कि फुल आपको दिया जाए। मोस्टली अभी तो स्टार्टिंग है, आपके चैप्टर्स तो आपको मिल रहा है, अदरवाइज इतना ज्यादा रिटर्न वर्क नहीं होता, ठीक है, इन क्लासेस। दिस इज जस्ट फॉर योर प्रैक्टिस, हाउ टू डिस्क्राइब, हाउ टू मतलब प्रेजेंट योर वर्क ना, अभी प्रैक्टिस है आपकी इसलिए इतना देते हैं, वरना आपको पता है जस्ट डायग्राम्स होती हैं या कभी कभार वर्क आ जाता है, ठीक है जी? तो फाइव किंगडम को रिपीट कर लें, हु वांट टू रिपीट दिस, ताकि थोड़ा सा माइंड में बैठ जाए। Who will give the names of these? Where is Rasab and Zara? Rasab, can you describe the Can you describe the Five Kingdom system? Who proposed? Give the names of the scientists. Yes, E. Chetan and Robert Whittaker introduced the Five Kingdom classification system. And you must write their years as well. E. Chetan ने तो 1937 में काम किया था, उसके कुछ सालों बाद 1967 में,
ये बड़े मतलब फ्रेश ही है, बहुत ज्यादा दूर नहीं है, इन्होंने इसी एरा में इसको किया हुआ काम इस पे, रॉबर्ट विटेकर। ठीक हो गया ज़ारा, व्हाट आर द बेसिक्स ऑफ फाइव किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन? ज़ारा इट्स नॉट इन द क्लास। एंड व्हाट अबाउट नूरई मैम? यस टीचर जी, व्हाट आर द बेसिक्स ऑफ फाइव किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन? बेटा कब से नहीं है वो क्लास में? मे आई टेल teacher, the levels of cellular organization for it means prokaryotic, unicellular, eukaryotic and multicellular eukaryotic, and then the principal modes of nutrition, it means photosynthesis, absorption and ingestion. Okay, ab isme mujhe bataiye zishan beta, you tell me, mujhe sabse pehle ye bataye students zara kab se nahi hai class mein, अभी लेफ्ट में है या? बिकॉज आई कांट सी द लिस्ट, आई कांट सी द लिस्ट, वो जब फ्लाइट गई है ना तो वो चली गई है लिस्ट ना, इस टाइम नहीं आ रही मुझे सामने नजर। कब से गई नहीं क्लास से वो? अभी गई है। जिशान बेटा आर यू देयर? यस टीचर। ओके मुझे बताइए, दिस इज अ मोड ऑफ न्यूट्रिशन, एक तो फोटोसिंथेसिस है, एक एब्जॉर्प्शन है और एक इंजेशन है। फोटोसिंथेसिस कौन से ऑर्गेनिजम्स में हो रहा होता है मोड ऑफ न्यूट्रिशन? प्लांट्स में। वेरी गुड। एंड इंजेशन कौन से ऑर्गेनिजम्स में होता है? एनिमल्स और ह्यूमंस। वेरी गुड, एनिमल्स एंड ह्यूमंस इंजेस्ट करते हैं। एंड व्हाट अबाउट एब्जॉर्प्शन? ये हो रहा है फंजाई वगैरह में। वेरी गुड, फंजाई में और मोस्टली पैरासाइट में भी अब्सॉर्प्शन होता है। अक्सर पैरासाइट आप देखो बॉडी के साथ स्टिक कर जाते हैं और सक करते हैं अपना फूड, जैसे एग्जांपल कोई दीजिए इसकी, पैरासाइट की कोई एग्जांपल। मॉस्किटो। वेरी गुड, मॉस्किटो। नीचे मॉस्किटो। यस मॉस्किटो, मॉस्किटो खैर बहुत ही फॉर द टाइम बीइंग अटैच होते हैं ना, जस्ट फॉर सेकंड्स। Lyces and leeches as well, ठीक है ना, तो ये absorb कर लेते हैं food को, लेकिन जो fungi होते हैं वो तो permanently lifetime attach ही हो जाते हैं। mostly आप कभी northern areas में जाएं या इधर पाकिस्तान इधर लाहौर में भी, जहाँ पे moisture ज्यादा होता है ना, जमीन जहाँ गीली होती है, जैसे नहर के पास जो दरख्त है हर वक्त वहाँ moisture होता है, तो वहां पे आपको जहां जहां एलजी होता है ना वही फंजाई भी नजर आएगा, तो एलजी के साथ ही फंजाई चिपके हुए होते हैं मोस्टली, ठीक है, इन द फॉर्म ऑफ लाइक ह्यूमन पे भी फंजाई हो जाती है। जी जी बिल्कुल, फंगल इन्फेक्शन तो हमें भी हो जाती है, जैसे सर में जैसे डैंड्रफ होती है, और ये कैंसर भी एक फंजाई ही है। कैंसर भी एक फंजाई ही है बिल्कुल, और ये सर की डैंड्रफ भी फंगस है, बॉडी के ऊपर समटाइम्स एलर्जी हो जाती है, दैट इज अ फंगस, ठीक है। इसके अलावा हम ये जो यीस्ट खाते हैं पिज्जास में बड़े शौक से, दैट इज आल्सो अ फंजाई। चलें ठीक है जी स्टूडेंट्स, टाइम इज ओवर नाउ आई थिंक। यस ओके, तो क्वेश्चंस आप नोट डाउन कर लीजिएगा और इसको रिवाइज भी कर लीजिएगा, ठीक है जी? ठीक है। ओके अल्लाह हाफिज़। ओके अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।